बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको बहुत ही अच्छी और उम्दा एक रेसिपी दे रहे हैं। ये बकरे की पसलियों की यखनी है जो खांसी में बहुत आराम देती है। तो इंशाल्लाह अगर किसी को खांसी हो तो ये इसको यखनी बना के पिए, माशाल्लाह बहुत जल्दी आराम आएगा। तो हम भी बीमार हो गए थे, अल्लाह के हुक्म से शफ़ा हुई और हमने भी यही चीज़ें इस्तेमाल की। ये बकरी की पसलियाँ हैं, ये देखें, ये इस तरह की होती हैं, ये लंबी लंबी। ये आप कसाई के पास जाएंगे ना, वो आपको इसी तरह निकाल के दे देगा। इसमें जो चीज़ें जाएंगी, इसमें 2 जग पानी जाएगा, ये 1 पाव के करीब पसलियाँ हैं, और ये देखें अदरक, ये लहसुन, नमक और थोड़ा सा गरम मसाला। अगर प्याज ऐड करना चाहें तो प्याज भी डाल दीजिएगा, लेकिन ये चीज़ें बहुत नॉर्मल हैं। और ये 2 जग पानी जाएगा, जब 1 जग रह जाए तो उतार लीजिएगा, यखनी दूधिया हो जाएगी। तो बस जब दूधिया हो जाएगी तो उसको उतार लीजिएगा और उसको छान के पी लीजिएगा। इंशाल्लाह बहुत आराम आएगा खांसी में, और जिसको सीने का इन्फेक्शन है उसके लिए भी बहुत उम्दा चीज़ है ये। चलिए हम आपको बताते हैं कैसे बनाते हैं। देखिए 2 किलो पानी है तकरीबन, ये मैंने पत्तियाँ डाल दी। ये देखिए अदरक के टुकड़े हैं, ये लहसुन के जरूर हैं, और ये नमक और गरम मसाला, बस ये चीज़ें चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखिए हमारी जो यखनी है, जो बकरे की पसलियों की यखनी बना रही हूँ खांसी के लिए। ये इसमें मैंने आपको बताया था कितना मैंने भर के पानी डाला था, 2 जग। अब ये आधी पतीली रह गया है। ये देखें इसका कलर भी दूधिया हो गया है। ये इंशाल्लाह आप जब पिएंगे तो आपको बहुत फ़ायदा करेगी। दिन में 2 दफ़ा पीजिएगा आप इसको। देखें मैं निकाल के दिखाती हूँ आपको। इसकी इस तरह की यखनी है, ये कलर भी देखें इसमें आपको दूधिया नज़र आ रहा होगा। इसको आप छान के आप रख लें थर्मास में, और दिन में 2-3 दफ़ा पिए। इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से आप लोगों को शफ़ा होगी। बहुत काम की और बहुत पायदार चीज़ है ये। पक पक के देखें कितना आधी हो गई है। ये देखें आपको नज़र आ रही होंगी, ये भी सफ़ेद हो गई है। ये देखें इसमें मैंने लहसुन डाला था, काली मिर्च डाली थी, दालचीनी डाली थी। अगर आपको ये यूज़ करना हो तो आप इसमें काली मिर्च डालेंगे। ये देखें अगर इस्तेमाल करनी हो, ये देखें काली मिर्च हम डाल के हल्की सी, ये देखें काली मिर्च डाल के तो हम इस्तेमाल कर सकते हैं इसे। ये काली मिर्च डाल के और आप इसको आराम से पी सकते हैं। बहुत फ़ायदेमंद सूप होगा। ये देखिए बकरे की पसलियों का सूप तैयार हो गया है। इंशाल्लाह आप पिएंगे, आपको शफ़ा होगी अल्लाह के हुक्म से। इसके साथ ही मिसेस बशीर को कुछ जायका पकवान में इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।